हेलो दोस्तों, वेलकम माय यूट्यूब चैनल। इस होम थिएटर में एक प्रॉब्लम आ रही, खर खर की आवाज़ आ रही। सीमैक्स का होम थिएटर है। पीछे से बीटी ब्लूटूथ स्पीकर है, तो इसको इस साइड से ऑन करके चेक करेंगे। इसको पावर बटन है, ऑन कर दिया, और पावर केबल को पावर प्लग इन करेंगे। तो इसको लगाएंगे पावर बोर्ड में। तो इसमें दोस्तों इस प्रकार से आवाज़ आ रही है, खरखर आवाज़ आ रही है इसमें। बेस वाले स्पीकर में खरखर आवाज़ आ रही है। चालू करते ही वो हो गए। इसको चेक करते हैं अपन। दोस्तों इस साइड पे बूफर वाली आईसी है, और यहाँ पे बूफर की केबल लग रही है। साइड पे स्पीकर वाली आईसी, दोनों स्पीकर, इसमें 4 स्पीकर लगते हैं। तो 2 आईसी है स्पीकर वाली, तो दोनों आईसी स्पीकर वाली आईसी है, और ये बूफर वाली है। तो ये बूफर वाली आईसी में दिक्कत आ रही है इसमें, तो इसको रिमूव करेंगे। तो ये डिसॉल्व वायर है और आयरन है, इसको पेस्ट लगा के इस तरह से रिमूव करेंगे। इस प्रकार से डिसॉल्व वायर से आयरन से और डिसॉल्व वायर से इसको उठाएंगे, सोल्डरिंग को, और उसकी पिन दबी हुई है तो इसको ऊंची करेंगे। इस तरह से ऊंची कर देंगे। तो आईसी को रिमूव करेंगे अपन। इसके जो डिसॉल्व वायर्स हैं पूरी पिनों को हटा के आसानी से इसको खोलेंगे, और स्क्रू ड्राइवर से आईसी के ऊपर स्क्रू लग रहा है, इसको खोलेंगे। ये लाइनर से खोलेंगे, इससे नहीं खुला। लाइनर से खोल के आईसी को बाहर निकालेंगे। इस तरह से स्क्रू खुल जाएगा इसका। इस तरह चिमटी से आईसी के पीछे लगा के स्क्रू को खोलेंगे। स्क्रू फ्री हो रहा है, इस तरह से स्क्रू खुल जाएगा इसका। फिर इस आईसी को बाहर निकालेंगे, और नीचे की तरफ इसके 5 पिन है, तो पिन को इसको सीधी देख लेंगे। सारी पिन सीधी है, तिरछी हो रही थी पहले एक पिन, तो सीधी कर दी और बाहर निकालेंगे। तो ये बाहर निकल गई। ये आईसी इसकी साउंड आईसी है, ऊपर वाली है, और 2050 आईसी है। आईसी के नंबर 2050 नंबर है इसके। तो इसको चेंज करेंगे अपन। न्यू आईसी लगाएंगे इसमें। अभी ये न्यू आईसी इसमें, और ये ओल्ड न्यू वाली को इसमें लगाएंगे। ऊपर की तरफ से इसको आईसी को, इसमें छेद रहते हैं 5, तो उसमें 5 पिन है, तो 5 पिनों को लगा के चेक करेंगे। फिर इस साइड से लगाने में आसानी से लग जाएगी। ये लग गई आईसी, इस पर स्क्रू लगाएंगे, आसानी से लग गई। फिर स्क्रू को कसेंगे वापस। इसका जो स्क्रू खुला था इसको लगाते हैं, स्क्रू को वापस कसेंगे।
ये स्क्रू कस रहे हैं इसका। ये स्क्रू कस दिया और इस साइड से सोल्डरिंग करेंगे। आयरन जाएगा इसमें सोल्डरिंग करने के लिए, आयरन से सोल्डरिंग कर देंगे इसको। सोल्ड वायर है और इसके 5 पिन आईसी के 5 पिनों को सोल्डर कर देंगे अच्छी तरह से। 5 पिनों को सोल्डरिंग कर देंगे। अच्छी तरह से सोल्डरिंग कर देंगे इसको। ऑन करके देखते हैं। ऑन हो गया। इसमें पहले डायरेक्ट आवाज़ आ रही थी ऊपर में, अब इसमें आवाज़ नहीं आ रही। हमारा स्पीकर कंप्लीट हो गया ऐसे तो। अब इसको फिर स्पीकर लगा के और चेक करेंगे। दूसरा स्पीकर और लगाते हैं और खर खर की आवाज़ नहीं आ रही। इसको मोड को चेंज करेंगे। इसमें FM मोड करेंगे। The Bluetooth device is ready to pair. FM tender. रेगुलर आवाज़ आ रही थी तो रेडी हो गया है, कंप्लीट हो गया स्पीकर। बेस में भी आवाज़ आ रही है अभी, बेस की। आईसी की दिक्कत थी, आईसी रिमूव कर दी और नई डाल दी। ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें।